राहुल गांधी जी ने आज 32,000 करोड़ का आरोप अडानी जी के ऊपर लगाया। बिल्कुल सही बात है। पूरे देश को अडानी, जो खदान है वो अडानी जा रहा है, एयरपोर्ट है अडानी जा रहा है, जो शिप यार्ड है वो अडानी जा रहा है, रेलवे स्टेशन वो अडानी जा रहा है, बचा क्या है? फैक्ट्रियां सब अडानी जा रहा है। ऐसा क्या है? सब चीज अडानी के हाथ में जा रहा है। यहाँ भी ये जो उल्टा लटकाने की बात कर रहे हैं, तो रमन सिंह ही एकमात्र व्यक्ति हैं जिसके कार्यकाल में लोहा का खदान अडानी गया, कोयला खदान अडानी गया, अभी तो एसीसीएल के खदान को भी अडानी को दे दिए। तो यदि गांधी जी यदि ये बोल रहे हैं तो बिल्कुल सही बोल रहे हैं। आखिर जब देश में कोयला है तो फिर विदेश से क्यों और उसे बाध्य क्यों कर रहे हैं? आज यदि बिजली बिल महंगा हो रहा है, क्यों हो रहा है? क्योंकि 4,000 का कोयला 12,000 और 15,000 रुपया टन में खरीद रहे हैं, तो 3 गुना ज्यादा होगा तो बढ़ेगा। और इसलिए हमने छत्तीसगढ़ में हमने कह दिया हम बाहर के विदेशी कोयला हम प्रयोग नहीं करेंगे, इसलिए यहाँ का नहीं बढ़ा। लेकिन एनटीपीसी जो भारत सरकार के उपक्रम है उसको बाध्य किया गया और उसके कारण से बिजली बिल आज महंगा हुआ है। तो ये अडानी के महंगा कोयला खरीदने के कारण से ही छत्तीसगढ़ में बिजली जो बढ़ी है। Welcome to K-Mall, a premium project by Kaleen Group. K-Mall is in the heart of Kolkata's electronic, garment and lifestyle hub, Khidirpur. K-Mall, which is designed as a world-class mall, is the outcome of endless effort of our experts, combined with modern superb techniques and new age design. Book now